ये आदमी एक हथौड़ी लेकर इसको फिट करने की कोशिश कर रहा है। इसमें कील ठोक दी है और फिट तो हो गई थी यार। इसको फिर काट क्यों रहा है? अच्छा, इधर इसका ड्रा कर रहा है और हथौड़ी डाल दी बीच में। अच्छा, इसमें एक सुराख कर दिया इसने और एक स्क्रू डाल के ऊपर। बाप रे बाप। अच्छा, और ये देखें गाइस, एक परफेक्ट काम इसने किया है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।